और ढीला, मेरे हाथ पे छोड़ दो बिल्कुल। लंबी सांस लो, छोड़ो, नाइस, ढीला छोड़ो, रखो, बढ़िया। ओके, अब बताओ ठीक लग रहा है? मूवमेंट करो सारी नेक की। और ये वाला जो पेन बता रहे थे, ये कैसा लग रहा है? इसी में है मगर फर्क है, फर्क पहले से सही लग रहा है। ये छूने पे जो बहुत ये वाला चीज अभी लग रहा है, इस पे आइसिंग करना है, बाकी ये ठीक है, बेटर होगा। ओके।